ये भाइयों देसी तरीके से मिर्च तैयार की जा रही है। अब ये भाई हरी मिर्च डाल रहे हैं इसके अंदर। ये ना माखी की कांटे की, ये स्पेशल टमाटर जो पत्थर से फोड़े गए, क्यों टेस्ट ज्यादा आएगा उसके लिए। आ जाओ। अब इसमें टमाटर जा रहा भाई, कुछ चलाने के लिए कहा है लकड़ी तोड़। समीर भाई आज फिर से कुछ डिफरेंट आइटम बनाने वाले हैं। तो दोस्तों ये रहा मटका, वो रहा चिकन, और आज हम बनाएंगे मटका चिकन, वो भी पहाड़ों में। आप भाई नेचर देखो एक बार। तो भाइयों बहुत हो गया मजाक, अब हम चल रहे हैं लकड़ी ढूंढने के लिए पहाड़ों में। सारे भाई हम तैयार हैं, अंधेरा होने वाला है, उससे पहले अपने काम को अंजाम देते हैं। तो सारे भाई जाएंगे, अब लकड़ी इकट्ठी करेंगे, आप भी हमारे साथ आ जाओ। तो गाइस दिन छुप चुका है और समीर भाई रेसिपी तैयार करने वाले हैं। ये लकड़ी इकट्ठे कर रहे हैं और बाद में चूल्हा बना के ये चिकन रेसिपी स्टार्ट करने वाले हैं। ये रेसिपी सबसे अमेजिंग होने वाली है। और यहाँ पकड़ के कर लो सब काम ना, गिरेगा नहीं। तो भैया जैसे कि हमारा चूल्हा तैयार हो गया है और लकड़ियाँ लगा रहे हैं इसके अंदर, और जल्दी जल्दी आग जलाते हैं क्योंकि अब अंधेरा होने वाला, टाइम हो गया ज़्यादा। 6 साढ़े 6 बजे का टाइम हो रहा है, 7 बजे तक अंधेरा हो जाता है। भाई एक बार कमेंट करके बताना आप लोगों ने पहले और इस टाइप से कुछ बनाया हो ना, या कभी देखा हो तो बताना एक बार प्लीज कमेंट में। और जिसने नहीं करा एक बार ट्राई करके जरूर देखना इस। तो दोस्तों जैसा भी हुआ मैंने वैसे धो लिया चिकन को, और अब इसको डालने जा रहे हैं इस हांडी के अंदर। उससे डाले तेल, कौन सा तेल? सूखा तेल आता है। यहाँ पे हमारी प्याज कट रही है, अभी टमाटर कट रहे हैं। तो नीचे बैठ जाओ भाई, हाँ ऐसे। और ये सामान तैयार हो रहा है, और ये इधर हमारी मटकी तैयार हो चुकी है। जैसे कि ये लोग लगे हुए हैं उसमें, थोड़ी थोड़ी प्याज डाल दें, तेल को गर्म कर रहे हैं। ठीक है, ये टमाटर इसको स्पेशल तरीके से कटिंग करा गया है, आप पास से देखो। ये ना कांटे की, ये स्पेशल टमाटर जो पत्थर से फोड़े गए, क्यों टेस्ट ज्यादा आएगा उसके लिए। आ जाओ। और ये भाई लकड़ी तो यहाँ इतनी ज्यादा होगी। अब इसमें टमाटर जा रहा भाई, कुछ चलाने के लिए कहा है लकड़ी तोड़ना एक साफ सुथरा। तो ये भाइयों देसी तरीके से मिर्च तैयार की जा रही है, जैसा कि मेरा भाई तैयार कर रहा है। ये देख लो आप, सारा सिस्टम ही देसी तरीके से करना। हाँ इनको डाल रहे भाई, तू दे तो सही। तो ये हरी मिर्च तैयार हो गई डलने के लिए। भाई ये डालियो, आज डाल इसको, डाल जा। ये भाई हरी मिर्च डाल रहे हैं इसके अंदर, जो देसी तरीके से कूटी गई है हाथों से, पत्थर से। और ये मटका चिकन बन रहा भाई, जो मजा आने वाला ना इस वीडियो में। गाइस अब इसमें हमने चिकन डाल दी है और इसकी इसमें खुशबू है जो बहुत ही प्यारी लग रही है। और इसे अब खाएंगे थोड़ी देर बाद, बस 10-20 मिनट बाद ये बन जाएगा। और गाइस यहाँ पे जो फीलिंग आ रही है ना भाई साहब, व्यू देखो आप पहले, भाई व्यू दिखा सबको पहले।
भाई लोग, भाई व्यू है ना जो खाने का मजा और ज्यादा बढ़ाएगा, देखना आप लोग।